मुर्गा ले जाया जा रहा है। और मजे की बात ये है गाइस कि आप देख सकते कितना प्यार से बैठे हुए हैं। इन लोग भी पूरे ठंडे ठंडे हवा ले रहे हैं, पूरा हाईवे का मजा ले रहे हैं। ये हजारीबाग से रांची और जा रहे हैं भाई। क्या देख सकते हैं भाई, ये बोलेरो पिकअप जो ड्राइवर है वो क्या चला रहा है गाड़ी को, फन काट रहा है भाई। मैं इसके पीछे हूँ गाइस, इसके साथ थोड़ा मस्ती किया जाए। देख सकते हैं गाइस कितना अच्छे से मुर्गा लोग बैठे हुए पूरा हवा का मजा ले रहे हैं भाई। इनोवा जा रही है, आगे ट्रक है भाई। सच में जानवर बहुत मासूम होते हैं।